पेरेंट्स मुझसे पूछते हैं, मैम मेरे बच्चे को कफ एंड कोल्ड है, क्या मैं दही दे सकता हूँ? तो आज हम इसी के बारे में बात करते हैं। लोगों में काफी मिथ होते हैं कि जब कफ एंड कोल्ड है तो दही नहीं देनी चाहिए, या दही देने से कफ एंड कोल्ड बढ़ जाता है या बच्चा कैच कर लेता है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आपके बच्चे को कफ एंड कोल्ड है तब भी आप सेफली उसको दही दे सकते हैं, बट मेक श्योर करें कि दही जो है वो रूम टेम्परेचर में हो। दही एक बहुत ही नेचुरल सोर्स ऑफ प्रोबायोटिक है जो कि बहुत ही इजीली डाइजेस्टेबल है और बच्चे के गट के लिए और बच्चे की इम्यूनिटी के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो अगर आपका बच्चा 6 महीने से ऊपर का है तो आप बहुत सेफली दही उसको दे सकते हैं, सभी कंडीशंस में, कफ एंड कोल्ड में भी और रेगुलर में भी।